Ninpin, Delhi Kinnor Students Association. Langas tene yang gumane chakdab gangshan jigle. Kasami mang langas tene ngontu se junglugun tengsa roliang se talash kyonte zamling gangpe nangla ladak se junglu tang roliang skun khapshukan ladak se spal yang ngatang changme stave mik dashuk's band diring ngatang nangya poyot. Ladies and gentlemen, as we gather here, Dashuks is here to perform with us. Dashuks is a Ladakhi band that aims to revive the folk music of the region. They created a music society for musicians in Ladakh and aims to preserve their culture by aiding a contemporary twist. Ladies and gentlemen, we are witnessing something truly special that speaks volume as we look upon the lead vocalist Ka Tsewang Nurbo standing before us. After so many years, it gives me immense pleasure to announce that Ka Tsewang Nurbo has served as the president of Ladakh Students Welfare Society, Delhi. Please, let's give him a round of applause. Here he is, returning to where it all started, not as someone who has merely traveled distance, but as someone who has soared to new heights. Ladies and gentlemen, presenting to you the ultimate Dashuks band. Jena tene ngatai tapik shige sting ne tene Dashuks band te perform jache senogle tene changme sang so jus te tene ika juks kane thugu gun nang tene khoe phama ona jule ya le tanga ji hala le ngata diring mas ki pothor nga ika lor dun gya chi sting ne ospin Dembe nanga I union na last choice the lose nga last choice pille. Ata sports secretary chief sangma duks tene president ne kona se kaun duks nga use samjik daksa I green room na tension yo samjik nga ta doso me te nak swat bardo thwat ye ja sangma la ying tak pane thuje che ju je rak jakma yun jina exam jik last choice tok ngi je ying tak pane thuje che ta lu chi chik sanjes la phulin le tene nga ta lu mang po ji gyo tene nga ta zanskar lu ji gwan ma sala le kasa ija thangma lu khena nok nomo angmole sikhi angmole jekane lu thangme nyam po sal chese no gale tujhe che Shabba Shabba
Then the room Luchik Sanchez of Pulin, Tigrale, Easting Ningata, Stingjuk Pekangai, young performance of Nija Sukala, Yanjis, Dotpayot, Naika Juk Nadikano, Stungjuk Pekangai, Jukdu, a voting of Latin, no Molly, when he took Jiche, LSWS thing, I am what just one. Tene Halale, Zangla, Zakano, and Ata Lumin Pa. The Luang I chunji curpile, then Bena Zun Mata Zena Tapish Gur Goshes Sokshik Intangate Sopik just the man pin in Lu in a ma chitra pentefe angata yapes setena then gata dembena yapes mangpojik on gala lingata yul jongs lastaste ko zanskar panopa ko changtang panopa te lui tenata te tokshigyot pasang ilu ngata yapes the ganjik train ngayara six banchik ngayara songs te in a tangste tenata ngata sangya chomdan da se chos nangjin ngata kazuga ngata nima arzawa one ngata ot sal jan ngata yape choma no pasu ngata thugu chi od nang putsa pomo nakpo karpo chi od nang danda ot salano tene ngata yape se kan bo ngata yong goshes mano kazuga genle mols ngata ngata tene ngata ta I zangla zangla je kane lugo ngata yape se nangada six gunyana zat mal demo yo nyampo salche noklingi ja sangme No.
Such a great performance. This evening we have not only gathered here to celebrate achievement but also to draw inspiration from the remarkable individuals who lead us towards success. Today we have the privilege of having a distinguished guest and leader amongst us, someone whose commitment and vision has played an important role and has helped the students of the Ladakh Student Welfare Association in times of need. This evening we have Mr. Pema Nugu, Joint Commissioner of the Special Police Unit for Northeast Region Spooner. Spooner is a special unit of corps within the unit of Delhi that works tirelessly to ensure the security and safety of the people from the Northeast residing in Delhi NCR. Hello, aaj hamare paas ek khaas mauka hai jis par hum bahut khush hain ki hum एक मोहतरम इदारे के बारे में बात कर सकें। इस वक्त हम बात कर रहे हैं शुमाले मशरक़ी इलाके के लिए खुसूसी पुलिस यूनिट या स्पूनर के बारे में। ये एक ख़ास पुलिस इदारा है जो कि भारत के वजारत दाखिले की ज़ैर एहतमाम कायम किया गया है। इसका मकसद इलाके में पाए जाने वाले इंसर्जेंसी, बगावत और दीगर सिक्योरिटी मसाइल का मुकाबला करना है। स्पूनर वक्ती हालात की हिफाजत भारतीय रियासती पुलिस पैरामेडिक फोर्सेस और मश्तर का काम करता है ताकि इलाके में कानून व निज़ाम की हिफाजत की जा सके। Mr. Pema has always shown an unwavering kindness, support and encouragement to the students of LSWST. His dedication to the well-being and the growth of the students from Ladakh and the Northeast in Delhi has been a constant source of encouragement for many of us. I would like to invite to the stage the Joint CPO of Spooner, Mr. Pema Nugu, to highlight on the insights, the operations and the functions of Spooner. Zule! Main thank you sabhi ko. Aaj ka mukh atithi, Madam Sri Rinchul Rama ji, जो हमारा नेशनल कमीशन फॉर वुमेन का माइनॉरिटी मेंबर है और हमारा आज जो गेस्ट दंदुलाग जी और हमारा जो एक भिक्षुगण आए थे वो साइड निकल गया है और जितना भी इमिनेंट लोग यहाँ बैठा गेस्ट आया के बैठा हुआ है और जितना भी मेरा जितना भी जो दिल्ली लद्दाख स्टूडेंट वेलफेयर सोसाइटी के जितना मेम्बरगण एवं जितना भी मेरे छोटे छोटे यंग साथी लोग लोसर का बहुत बहुत बधाई आपको। एक्चुअली मैं अरुणाचल से बिलोंग करता हूँ। आज हमारा लोसर का थर्ड दिन है। मैं भारचू जैसे नाम से बताया होगा, मैं भी बुद्धिस्ट हूँ। आज हमारा लोसर का थर्ड दिन है, इसलिए मेरे ओर से मेरे समुदाय की तरफ से आप सभी को लोसर के लिए बहुत बहुत बधाई। वंस अगेन मैं आप लोग को इतना अच्छा लगा कि जो कल्चरल प्रोग्राम दिखाए थे और एक सबसे अच्छी बात यह है कि लोग यहाँ पे जितना भी लड़कियाँ हैं अपना लादा की बात कर रहे थे। दिस रियली इम्प्रेशन, बहुत अच्छी बात है, उसको आपको कायम रखना है। अपना जगह, अपना भूमि, अपना भाषा, अपना वेशभूषा को हमको आगे भी लेके जाना है ताकि आगे आने वाला जनरेशन को भी आप बता सके ये हमारा वेशभूषा इस तरह कपड़ा पहनता है ताकि वो भी समझ रखे, याद रखे। आपको आपने कल्चरल प्रोग्राम बहुत अच्छा दिखाया है, बहुत अच्छा लगा। वास्तव में ऐसा लगे थोड़ी देर के पहले मैं लद्दाख पहुँच गया है। केवल ऐसा नहीं, सिर्फ बर्फ का थोड़ा अनुमान करना चाहता मुझे, बाकी सब लद्दाख पहुंच गया था। बैठे बैठे किन्नौर पहुंच गया, लाहौल स्पीति पहुंच गया, कितना अच्छा लगता है। और आपने
सभी को बुलाया है, सभी को बुला के इतना अच्छा प्रोग्राम बना अरेंज किया है, बहुत अच्छी बात है। और मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, पहले जो हमारा बिच्छुगण ने काफ़ी आपको आदमी का जिंदगी का क्या है क्या नहीं है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना नहीं करना चाहिए वो तो बता के गया है। मैं दिल्ली पुलिस के एक यूनिट का मैं इंचार्ज हूँ, जिसको आपने जो स्पीकर ने बताया है जो हम वो काम काज क्या करते हैं। मैं हिस्ट्री को कुछ साल पहले अरुण सिंह लड़का अनफॉर्चुनेट हादसा हो गया था, उसमें वो मारपीट करके अनफॉर्च ही वॉज डेथ। इसके बाद काफ़ी आंदोलन छेड़ा, काफ़ी प्रॉब्लम हुआ। देन हमारा भारत सरकार ने ये वो लिया है कि डिसीजन लिया है कि नॉर्थ ईस्ट का भी लोग को पुलिस में होना चाहिए। ये डिसीजन लिया गुवाहाटी में, गुवाहाटी में डिसीजन लिया गया है। और इसमें जितना नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट है वहाँ से सभी दिल्ली पुलिस के स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव किया गया है। आज हमारे पास में करीब करीब 1000 के लगभग जो दिल्ली पुलिस में है। और ये पहले केवल इतना ही था, और इसके बाद जब स्पूनर जब एग्जिस्टेंस हुआ है केवल नॉर्थ ईस्ट के लोग को नहीं था प्रॉब्लम, हमारा लद्दाखी भाई बहनों को गोरखा सब दार्जिलिंग कलिपो लोग परेशानी होता था क्योंकि हमारा फेशियल फीचर एक जैसा है देखने में। तो ये लेके हमारा स्पेशल कमिश्नर जिसमें राकेश अस्थाना साहब ने 2022 में वो किया कि इनको भी इंक्लूड किया जाए। आज हमारा पास लद्दाख भी हमारा साथ ही है आप। और दूसरा मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे पास कई विभिन्न प्रकार के हम लोग सेवा करते हैं। एक पहले मैं बताना चाहूँगा एस जॉइन सीपी स्पूनर, एक हमारा 1090 नंबर है जो 24/7 काम करता है। अब किसी पर प्रॉब्लम होता है, एक अक्सर यहाँ देखा गया है किसी का मोबाइल गाड़ी में टैक्सी में रह जाता है, किसी का कुछ छूट जाता है, किसी का लैंडलॉर्ड का इश्यू होता है, सिक्योरिटी डिपॉजिट वापस नहीं करते, 1090 आप इतला कीजिएगा। 103 करने से आपका तुरंत एक्शन करते हैं हम लोग, और वास्तव में किया गया भी है। और दूसरा ये है कि हम लोग का ऑफिस भी अलग सा बना है जो ननकपुरा में मेरा ऑफिस वहाँ स्थित है, जो हमारा ऑफिस का एक तो 109 अदरवाइज ऑल्सो वहाँ पे हमारा उन शिफ्टों में हमारा जो ऑफिसर्स गन रहता है जो 24/7 में काम करते हैं। इसके बाद एक हम लोगों ने ये किया गया था, यहाँ पे कई हॉस्पिटल्स है, शायद ये बहुत कम लोग जानते होंगे, तो मैं इस अवसर पर कहना चाहूँगा आप सभी को कि हमारा जो नॉर्थ ईस्ट सेल से की तरफ से एक समझौता हुआ है करीब 15 हॉस्पिटलों में जहाँ हमको ट्रीटमेंट के दौरान हमें कंसेशन दिया जाता है। आप लोग ध्यान रहेगा 59 जो हमारा जो वेबसाइट में देखेगा आप लोग नॉर्थ ईस्ट फॉक्स डेली नॉर्थ ईस्ट पुलिस फॉक्स करके होगा, फेसबुक में देखेगा हम लोग ने अपलोड कर रखा है। तो कहीं भी किसी प्रकार हॉस्पिटल में जाएंगे आप जो हमारा एन पैनल में हो रखा है जो कुल मिला के आज का 59 है जो हमको ट्रीटमेंट में 10% दिया जाता है। तो पहले ये था कि जो चिट्ठी लिखना पड़ता था हमारे ऑफिस की तरफ से, ये हमारा नॉर्थ ईस्ट का है, लद्दाख का है, दार्जिलिंग का है, कलिपोंग का है, आज वो दिन आवश्यकता नहीं है। हमसे बात किया उनसे कि अगर हमारा कोई भी आधार कार्ड इलेक्शन कार्ड कोई भी अगर प्रूफ होता है, आइडेंटिफिकेशन प्रूफ होता है, अगर वो दिखाने से आपको ज़रूर वो मिल जाएगा, कंसेशन मिल जाएगा। इसमें कंसेशन में थोड़ा कन्फ्यूजन सा है, कहीं कहीं में पूरा मान लो कि अब 1,00,000 आया है 10% तो 20,000 नहीं हो सकता है, कम भी हो सकता है, तो उसको ध्यान रखिएगा। और दूसरा जब भी आप लोग हॉस्पिटल ट्रीटमेंट जा रहे हैं इस बात को ध्यान रखेगा कि कंसेशन देगा या नहीं देगा, उसमें आप जय झिझक नहीं है। आप आजकल तो बच्चे फेसबुक देखता है, सब वो करता है, फेसबुक वगैरह ट्विटर वगैरह देखता है, उसमें हम उन्हें अपलोड कर रखा हुआ है। दूसरा एक ये हम लोग ने लास्ट टाइम कल ही कंक्लूड हुआ है, कई हमारा नॉर्थ ईस्ट का इलेक्शन जो अपना जगह छोड़ के कुछ लोग यहाँ नौकरी कर रहा है, इलेक्शन टाइम में जाके वोट नहीं दे पाता है। हमने कल भी
वोटर एडिशन किया गया है 2 फरवरी और हमारा ऑफिस में एडिशन किया गया है, तो करीब करीब 300-400 लोग आए थे, तो मतलब ऑलमोस्ट 300 के लोग हमने उनका वोटर कार्ड बना दिया गया है। उसे बनने से आपको कई मतलब एडवांटेज है, जो भी आप समझ सकता है, कई ब्रीफ में नहीं जाऊंगा। और दूसरा ये बात कहना के अभी थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, बट मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, हम लोग ने इंडिगो के साथ टाई अप कर रखा है कि कोई भी हमारा नॉर्थ ईस्ट लद्दाख दार्जिलिंग एवं कलिपुंग आदमी कोई डेड हो जाता है तो उसको ह्यूमन रिमेंस ले जाने के लिए हमने हर महीने 7 डेड बॉडी उन लोग फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रांसपोर्टेशन करेंगे, वो कर भी रहा है। क्वाइट रिसेंटली आई थिंक एक लद्दाख के भी कोई डेड हुए थे तो हम लोग ने उसको हेल्प करके लद्दाख में पहुंच गया। जो आपका करीब जहां इंडिगो का जो कार्गो सर्विस जहां चलता है वहां आप अवेल कर सकता है। उसमें हमने एक और अपना उसमें ये रखा हुआ है कि कल को किसी को भी प्रॉब्लम आता है फाइनेंशियली जाने का, यू कैन ऑलवेज राइट टू स्पूनर बात कर सकता है। और हम लोग का एक तो ये है, दूसरा जब भी हमारे लोग कहीं डेड हो जाता है अस्पतालों में तो हम लोग जो एनओसी लेता है, हम एनओसी भी ले लेते हैं लोकल पुलिस से, लोकल पुलिस एनओसी लेके उसका एम्बामिंग तक ट्रांसपोर्टेशन हेल्प करता है एयरपोर्ट तक का। ये हमारा कई लोग अप्रिसिएशन मिला है, कई मतलब बहुत कर रहा है, देट इज़ ऑलमोस्ट आई थिंक काफ़ी वो है। दूसरा एक ये है कि एक प्रॉब्लम सा रहता है हम लोगों को क्योंकि खैर में देखा लद्दाख के लोग हिंदी अच्छा बोल रहे थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा कई नॉर्थ ईस्ट का है जैसे मिजोरम हो गया, नागालैंड, मणिपुर हो गया, वो लोग हिंदी कम बोल पाता है तो उसके लिए थोड़ा सा परेशानी फेस करना पड़ता है कि कहीं भी थाने पे केस दर्ज करने जाता है थोड़ा लैंग्वेज बैरियर होता है तो हम लोग कोई सहयोग करके केस भी दर्ज हो जाता है, केस भी बहुत दर्ज हो जाता है कहीं में भी। और अभी सभी में ऑलमोस्ट हमारा नोट्स के बच्चे तैनात हैं, मान लो एक पुलिस स्टेशन नहीं है दूसरा पुलिस स्टेशन में भी लेके बुला के हम लोग उसको लैंग्वेज बैरियर है समझा के वो कर देता है, केस दर्ज वगैरह करता है। दूसरा मैं आपको कहना चाहूँगा 2014 से पहले जो हादसा हमारा नोट इसका केवल किसी मैंने खुले शब्दों में कह दिया, हमारे जैसे सकल देखने जो परेशान होता दिल्ली में, जो मंगोलियन फेशियल फीचर्स लोग परेशानी होता, आज के दिन में वो बहुत कम हो गया। लोग को पता चल गया कि स्पूनर है और स्पेशल पुलिस यूनिट है जिसको रेख निगरानी रखते हैं। और हम लोग के पास दूसरा 3 गाड़ियाँ हैं जो नीट व्हीकल करता है नॉर्थ ईस्ट असिस्टेंट टीम, वो कहीं भी जो नॉर्थ ईस्ट का हमारा नॉर्थ ईस्ट का जहाँ जहाँ लोग रहता है ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन रहता है, जहाँ लोग ज़्यादा तादाद में रहता है वहाँ पे उनको पार्क कर दिया जाता है। तो इन्फोर्स 7 विद गनमैन होता है, रात को 2-2 गनमैन रहता है और इसके बाद कभी भी कुछ प्रॉब्लम होता है दे इमीडिएटली उन लोग पहुँच जाता है। और ये रहा हमारा जो कामकाज, मैं उम्मीद करता हूँ और इसमें आपका सहयोग भी बहुत ज़रूरी है। और मैं दूसरा ये एक अंत में ये कहना चाहूँगा कि हमारे लोग छोटे छोटे बच्चे हैं, फेसबुक से बहुत ज़्यादा लगाव है, अच्छी बात है, आज का दिन में सोशल मीडिया बहुत अच्छी बात है। उसमें कुछ लोग जो है कोई बाहर से दोस्ती यारी करता है तो वो बोलता मैं आपको गिफ्ट भेजेंगे आप पैसा डालो, तो इस तरह कई धोखा हो चुका है। प्लीज़ आप उसको जो है ना उसको थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा, फेसबुक फ्रेंडशिप रखिएगा। और दूसरा मोर ये मैं कहना चाहूँगा, कई बार हमें प्रॉब्लम ये आता है कि जो हमारा नोट्स का बच्चे लोग है फेसबुक फ्रेंडशिप हो गया, आके यहाँ किसी के साथ शादी हो जाए, जब उसका बच्चा है ऑलरेडी, मैं कई बार मिल चुका हूँ कोई बच्चा ऑलरेडी भी होता है, जब यहाँ के फेसबुक फ्रेंडशिप हो जाता है घर छोड़ छाड़ के पैसा चुरा के यहाँ आ जाता है, कुछ दिनों तो सही रहता है धीरे धीरे कुछ दिन का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। इसलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा, जो भी दिल्ली में पढ़ाई करता है, जो भी आपका क्या कहते हैं जो दोस्ती यारी है कहीं भी हो, इस तरह का काम ना करें। और दूसरा जो
ऑनलाइन आप लोग पैसा उसका देना होता है उसको थोड़ा अवॉइड करने से ठीक है। आप क्या गारंटी है कि वो पैसा आप देगा, सामान आएगा नहीं आएगा, इस तरह के भी कई प्रॉब्लम में देखा गया है। और हम लोग जो है अब केस दर्ज करके कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट केस दर्ज में टाइम लगता है, देयर इज नो गारंटी आपको पैसा ऊपर होगा नहीं होगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा। और दूसरा अंत में मैं सबको स्टूडेंट्स को बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा मेरी स्पूनर की ओर से, और आगे भी हम लोग सभी सहयोग एक दूसरे के रहेंगे। आपका बिना सहयोग का फिर हम आपका जो लद्दाख है हम सूर्य की तरफ सेवा नहीं कर पाएगा आपको आंतिल आपका सहयोग नहीं रहने से। थैंक यू वंस अगेन। अच्छा थैंक यू सो मच सर। सिंस यू हैव मेंशन्ड आई वुड लाइक टू tell you that I, on behalf of every Ladakh Students Welfare Society Delhi members, as well as people present here, want to wish you a very, very happy Losar and to your entire community. Tonight, we have the privilege of acknowledging those whose dedication and leadership has left an indelible mark on the Ladakh Students Welfare Society Delhi, and I take this pride to call upon the stage the ex-president of Ladakh Students Welfare Society Delhi for the session 2023 on the stage to please receive a felicitation. President Jigmeet Wangchen. Vice President Padma Norbu. Vice President Jigmeet Siskit. General Secretary Skalzang Namgyal. Joint Secretary Ngarang Tenerikzinang Mole. Tene isting ne ngatangay Public Relations Tanzin Skaldan. Public Relations Tashi Namgyal. Public Relations Tanzin Wangpo. Program Executive Tanzin Namdrol. Program Executive Padma Angmo. Program Executive Ishe Palmo. Minority Affairs Murtaza Ali. Minority Affairs Mohammed Shoaib. Minority Affairs Taslima Khatun. Photographer Siring Angmo. Photographer Rigzin Nurbu. Creative Head Sevang Stanzin. Creative Head Stanzin Otsal. Finance Executive Norbu Dolkar. Finance Executive Stanzin Dawa. Finance Executive Sonam Dildan Namgyal. Medical Executive Rapskit Dolma. Jigmeet Rigdol. Medical Executive Jide Wangmo. Mimang Langyas Tene Chakdab Gangshan Jigthangma Lasalin Nangjuk Salai. Medical Executive Stanzin Skalzang. Medical Executive Sonam Angmo. Cultural Executive Siring Lanzis, Ringchen Wangmo, Phunsok Lamo, Stanzin Spalkit, Skarma Nangzis, Ngawang Yangchan. Sonam Chospel, Stanzin Delix, Nang Stanzin Angmole. Istingne, Tenengatang Sports Executives for the session 22-23, Sevang Namgyal, Jigmeet Stanzin, Stanzin Gyurmet, Kasa Mimang Langyas Chagdab Salin Juk Zlole. Stanzin Yurgyal. Stanzin Shesnyen. Tondrup Wangdan. Musab Abdullah. Stanzin Namgyal. Tinles Namgyal. Stanzin Angmo. Ishe Dolkar. Tenenge Executive Sangmala Juwa Pulen Lanchik. Tenenge Jaste Jikashkote Photography Session Jige Pele. Kasa Mimang Langyas Yang Gomane Tene Batch of 2022-2023 Sangme Fya Chagdab Gangshan Jigle.
मीमा लोप छुप संग मा जुआ इन चादब गंग शन जिग ना बखों ना चादब गंग शन जिगले तुक जे छे तुक जे छे Thank you so much, sir. Ladakh culture is often celebrated through dance forms, which includes energetic and vibrant movements. Accompanied by traditional music, these dances are often performed during festivals and special occasions, reflecting cultural identity of Ladakhi people. Ladakh is often visited by many migratory birds during the summer season, which makes Ladakh one of their hold stations. Their presence not only fills the air with the color and melodious sounds, but have been attracting many bird watchers lately. Some songwriters and wanderers have been kind enough to write beautiful songs in their praise. The next performance for this evening is a traditional folk dance by a group of women that dance wearing the traditional gown known as sulma, with a colorful drape symbolizing the wings of the birds. It includes a song describing a group of birds, how they fly into the village, and the lady feeding them accompanies them with the dance performance, expressing happiness for the birds in Ladakh. Our next performance is beautifully called Charses, the bird dance. Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। आप सब मिस्टर जर्गिस के बारे में वाकिफ़ ही होंगे, वो लद्दाख के मशहूर गुलकार हैं और इसके अलावा वो लद्दाख के जाने माने फोटोग्राफ़र भी हैं। चलिए इसके साथ आज के इस तकरीर में तशरीफ़ फरमाएं तमाम मेहमान खुसूसी के लिए मिस्टर जर्गिस की तरफ से एक परफॉर्मेंस इस्तकबाल किए गए हैं। हेलो हेलो चेक हेलो हेलो समाला झूले हेलो चेक हेलो बोलो समाने पोसल जस नगले गुंस्तो तलालम थोन पे करते के ना नील सारा बेशा जुम जिस माशी और गुंस्तो तलालम थोन पे करते के ना नील सारा बेशा जुम जिस माशी सिर्षी चोक्षी हिर गया वेशा Miyul zambulin nas kon kon ri Sirji chokshi hiryang vechal do hong shi Miyul zambulin nas kon ri Gungs to tulalam thon pe karte kina शकदाम साले ले शकदाम साले ले जिसे मोले नेरा नाई रेवा नेरा
sem singemo era nai chespa nai sem singemo samanya pole yapo salele चंपे कारू ओहो ते दुगा चीका स्वांग तीन चंपे कारू ओहो ते दुगा चीका स्पंगला स्पंगन में तो कमस्ते तो चिकता स्पंगला स्पंगन में तो कमस्ते शतम सलले सेमला देवायो चेशी नीरु मेरी सिमला रंग नोजियो ना चुम चुम करवे तुम ताजी मेरी सिमला रंग नोजियो ना चुम चुम करवे तुम ताजी मेरी सिमला गार का जत पे तोंता पोची मेरी सिमला रंग नो जियो ना जुम जुम जत पे तोंता पोची कुछ साले ले We really appreciate. So, without taking much of your time, I'd like to present you all the most anticipated event of the season. Where fashion meets culture in the most spectacular way. All the way from Ladakh, proudly showcasing you all the vibrant diversity and beauty of Ladakh. Ladies and gentlemen, welcome them with a huge round of applause.
Such a pleasure to have you all participants showcasing your incredible talents and confidence on the runway. Your presence added a touch of glamour and made this event truly memorable. Thank you for being a part. You all rocked it. Now, ladies and gentlemen, as we dive into the vibrant celebrations of Losar, I would like to invite esteemed president of Ladakh Students Welfare Association, Delhi, to the stage for a special address. Please join me in welcoming Jikmet Siskit. Mimang langas, Lopthuk langas, Chaldab Gangshan jina po dene ngati President Jikmet Siskit la. Chaldab Gangshan jina po kona gasu juazat. Zirshiz la tene ladakspa unma shangpong jen zidukpa, shangpek thani miruk le dimba. Thukje che.
Jule Salam. I am Jigmet Seskit, the fourth female president in the 50 years of Ladakh Students Welfare Society, Delhi. I, on behalf of my whole team, would like to welcome you all to our Gaston Losa 2024. First and foremost, I would like to thank our chief guest, Ma'am Rinchen Lamole, member, National Commission for Minorities, guest of eminence, Venerable Geshe Dorje Damdulle, Venerable Bhikkhu Sangha Sinale, guest of honor, Joint Commissioner of Police, Special Police Unit for Northeastern Region, IPS PN Krimisar, Mr. Donduk Gyalpo, Secretary, Bureau of His Holiness the Dalai Lama, other distinguished guests, lovely audience, and my dear friends. Thank you for joining us today and adding fervor to our event. Ladakh Students Welfare Society Delhi is a registered, non-profit, non-governmental, non-sectarian and a secular welfare society under Societies Registration Act of 1860, established in 1975 and run by Ladakhi students studying in Delhi. We as a Students Welfare Association has been striving towards the betterment of our students and the larger community of Ladakh in the nation's capital through diverse initiatives and programs. Let me tell you all what a year with Ladakh Student Welfare Society Delhi look and feels like. Every year, our session starts with the celebration of Losar, wherein we reflect and celebrate our previous achievements and look forward for better endeavors. Every year, we organize sports events ranging from football and many others, wherein both the districts have been participating by leaps and bounds with each and every passing year. We also make sure to organize seminars and webinars as per the need. We have been serving the medical needs of our community since 1975, be it blood requirements or any other possible assistance within our abilities. We also make sure to promote and preserve our rich cultural heritage and moral values on various international and national platforms. Apart from this, our members are continuously engaged in diverse kind of initiatives and programs throughout the tenure to address the needs of our students and the whole Ladakhi community in the capital. As the president of Ladakh Students Welfare Society Delhi, I am proud to announce that this year we are starting our 50th year with full swing, but our journey does not end here. As we look ahead to the next 50 years, let us reaffirm our commitment to more dedication towards selfless work for our community. I would like to take this opportunity to express my heartfelt gratitude to all the past and present members of our society for bringing the association where it is today. On that note, I would like to give a pre-announcement for a football tournament in Ladakh, which will be organizing this summer to celebrate the Golden Jubilee of Ladakh Students Welfare Society Delhi. I hope all the teams from both the districts will start gearing up for the summer spirit. On a closing note, I would like to take this moment to thank all our supporters who have been helping us thrive over all these years. I would like to give special mention to the supporters of this event. Honorable Lieutenant Governor of UT Ladakh, Brigadier B.D. Mishra Sir, Ladakh Autonomous Hill Development Council Leh, and Chief Executive Councillor Kata Shigalsan Leh, His Eminence Kyabje Thukse Rinpoche Chok, Flowering Dhamma, and Ka Sona Wangchuk Leh. Other than these major supporters, we have been blessed with enough to receive many other supporters who have been kind enough with trusting us with our welfare initiatives. Though due to the time constraints, I'm not able to take everyone's name here, but I, on behalf of my whole team, would want to assure you that all the donations will be used for adding positive value to our community, and also want to reassure how humbly grateful we are for your faith and support. I hope you all are having a good time at Gaston Losar 2024. Happy Losar, Yajile.
Thank you so much, the President of Ladakh Students Welfare Society, Delhi, Jigmeet Sisgit. Now, I would like to request Jigmeet Sisgit to kindly felicitate the guests. First of all, we have our chief guest for the event, Ma'am Ringchen Lamole, National Commission for Minorities. Thank you so much, Ma'am Le, for your unwavering support. Tenang memang lan guest lah yang nyejuwa in le, tene diring ngatang es kundum pang unskyo te tene I, tene event po, ma successful judges lah ngatang sangme fea, tene kone izam tus pings desh judges po ngatang sangme fea, ma sote chan espera jiginok te fea, tene chakda bena amane, serna zada mazat te fea, ngeja sangma chakda gangshan ne gangshan salen juks dole. Guest of honor, P.N. Kimre, Joint Commissioner of Police, Special Police Unit for Northeastern Region. Kasami manglan guest, chakdab gangshan jikle. Next guest of honor, Mr. Tri, Bureau of His Holiness, Dalai Lama. Moving on to next, we have guest of eminence, Geshe Doje Damdulla, Director, Tibet House. Moving on, we have Bhikkhu Sangha Sena, founder, Mahabodhi International Meditation Center. Special guest, we have Kartashi Ngutup, General Secretary, Ashoka Mission. Kasami manglan guest yang chakdab gangshan jigle. Special guest again, we have Venerable Lama Lobzang, President, International Buddhist Confederation. Moving on to next, we have Inspector Padma Dorje. Then a special mention, Jika Padma Dorje lya. Then nga tanga recently, then cases shige nangkuga. Then kalle ma rokzams ma moyotle. Then pangi jat sangme chokle kon la chakdab gangshan jigle. And at last, we have Colonel Ringchen. Thank you so much. Thank you so much to all our guests and thank you, President Jigmeet Sisgit. Tenang memang lan guest tening ngeja sang ma shkit bo gamoza den yo dale. Kasa memang lan guest tening atang degree me tene gua kherenjik tene nga chik sum ju ches makha chan surara tene ladakh se shesdik chukpe khak sa chan jik tene nga tai junglu gone nok yang tusrap so me gyuja ngam po tene junglu chokla memang se towa nang nang wa storen chakan bo mathuk sem skyomo chan espera jigeno inna skyang tene chis chis zeren teng sang ai junglu bonik tene chung chung junu nek tang spe gunglo gya chu gup chu skyot kan gargon sang me khandon labab se yot machat daman nang sune yang se ka is kurses po tene daman nang sune yang se tene shol jang po gun yang tar chu ge nang yot kasa mi manglan gas is ting ne ladak lop chuk pandet sok spe lop chuk gun la nge juwa pule nikash kyot te tene chis chises kurses po phabala chakdab gangshan jik nang yam po tene ngata chis chise karse lu yang zat kane lop chuk lan gas la gasu ju azad Thank you.
शीला
Thank you for the lively performance. Before we dive into the heart of our event, allow me to shed light on someone whose commitment to empowerment knows no limit. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the visionary leader, Ma'am Rinchen Lamo Le, the Honorable Member of National Minority Commission, to come upon the dais and to grace the gathering with her few words of wisdom. Kangri dawa score jing khamte phantang dewa malus jung wenas standa jiwang sanjin gya choi japa sitte par du san gyurchik sangma la jule aaj Gaston Loser 2024 ke guest of honor shri PN Khemri ji ka angutu ple Kanal Rinchen le Padma Dorje le Ladakh Nangchok se Pome Yanlare President Ajay Yangchan le Contractor Association e President Tonyut le Student Union Samshigyot Nam Sangme President Langyas Tang Executive Member Langyas Yulkak Nasok Nashkyot Yotkane Pama Langyas Loptuk Langyas Sangma La Losar La Tashis Delegle Tene Diringi Ka Ngata Ladakhs Ba Chikpo Manpa Tene Ladakh se yang ngata Kinor nang tene Lahul Spiti nang tene ngata tene natok lang ngata Arunachal le ika ngata Pema Khemri ji ang jukste o tenok te songpa ikine aginge Hindi nang ajun le te songpa tene jaise ki hum sab jante hai ki Ladakh hi nahi apitu pure Himalayan region mein Loser ka Gaston बड़ी धूमधाम से मनाए जाते हैं तो आज जिस दिन जो आप लद्दाख स्टूडेंट यूनियन लोसर का गस्तोन आप मना रहे हैं उसी दिन
हमारे पूरे टिबेटन कम्युनिटी और साथ ही साथ पूरे हिमालयन रीजन के जितने भी लोग रहते हैं उनका भी लोसर का तीसरा दिन आज मना रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छे संयोग की बात है। तो आज के इस शुभ अवसर पर लद्दाख वासियों के साथ साथ हिमालयन रीजन और तिब्बती समुदाय के सब लोगों को मैं अपने तरफ से लोसर मुबारक कहना चाहूँगी। आप लोगों के परफॉर्मेंस को देखकर दिल गदगद हो गया। बहुत अच्छा लगा कि इतना अच्छा, ऐसा लग रहा था जैसे कोई प्रोफेशनल आर्टिस्ट यहाँ पर प्रेजेंट कर रहे हो। कोई ऐसा नहीं लग रहा था कि स्टूडेंट यूनियन के हमारे स्टूडेंट्स कुछ दिनों में तैयारी करके स्टेज पर आए हो, बिल्कुल नहीं लग रहा था। ऐसा लग रहा था बहुत ही मंजे हुए कलाकार यहाँ पर आकर गा रहे थे, डांस कर रहे थे, प्रेजेंट कर रहे थे, तो बहुत अच्छा लगा। लद्दाख के ही नहीं बल्कि किन्नौर, स्पीति और लाहौल के बच्चे, आप लोगों ने भी इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिया। ऐसा लग रहा था जैसे हमारे सर जो है किमरी जी बोल रहे थे कि हम लद्दाख ही पहुंच गए थे, हम किन्नौर ही पहुंच गए, हम स्पीति ही पहुंच गए। तो ऐसे ही चमकते रहिएगा, बहुत अच्छा लगा। आप ही लोग हो कल के आने वाले हमारे फ्यूचर। आप लोगों को ऐसे उभरते हुए देखकर वाकई में हम ढलते हुए जनरेशन को सुकून मिलता है कि हमारा फ्यूचर सेफ है, हमारे बच्चे आगे बढ़ रहे हैं। इससे बढ़कर और सुकून और सेटिस्फेक्शन हमारे जनरेशन को नहीं हो सकता है। तो गॉड ब्लेस यू, आप लोग ऐसे ही आगे बढ़िएगा। तो बीइंग ए नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ के मेंबर होने के नाते मेरे ख्याल में इस हॉल में जितने भी हैं सारे माइनॉरिटी के लोग हैं, मैक्सिमम 90% लोग तो माइनॉरिटीज़ के होंगे ही। तो मैं इस मंच का फ़ायदा लेते हुए आप लोगों को माइनॉरिटी कमीशन के तरफ से क्या क्या होता है, आप लोगों को क्या फ़ायदा लेना चाहिए, तो मैं इस मंच का थोड़ा, मैं लालची हूँ, उसका थोड़ा फ़ायदा लेना चाहूँगी ज़रूर। नेशनल माइनॉरिटी कमीशन जो है 1978 में बना था, इसी उद्देश्य से बने थे कि अल्पसंख्यक लोग कहीं पिछड़ के पीछे ना रह जाए। उस समय में कई अल्पसंख्यक लोगों के मन में डर का भावना, इनसिक्योरिटी की फीलिंग, ऐसे ऐसे काफ़ी चीज़ थे जिसके बदौलत तब के जनता पार्टी के सरकार ने ये मुनासिब समझा कि ऐसा कमीशन गठन करना चाहिए। तो ये कमीशन उसके बाद जो है गठन हुआ, फिर टाइम टू टाइम अमेंडमेंट भी होते गए और जो सेफ्टी और सिक्योरिटी और जो डिफरेंसेस को मिटाने के उद्देश्य से जो बने थे, समय समय पर बदलाव के कारण ये जो है फिर हमारे डेवलपमेंटल वर्क में भी ये काम करने लगे। इस तरीके से बहुत कुछ बदलाव आते गए। तो जहाँ तक इन दो सालों में जब से मैं इस कमीशन में आई, मुझे जितना समझ आया, ये कमीशन मुख्य तौर पर तीन चीज़ के लिए काम करते हैं। एक तो हमारे जो मैंने पहले बताया कि जिस उद्देश्य से ये बना था वो तो है ही, कहीं भी डिस्क्रिमिनेशन या इनसिक्योरिटी या कुछ भी होता है तो कमीशन सदैव हमारे माइनॉरिटीज़ के साथ है, उस चीज़ में कहीं पर भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगी। इसके अलावा एजुकेशनली इम्पावर करने के लिए स्कॉलरशिप्स देते हैं। हमारे बच्चे जब तक पढ़ सके तब तक हम माइनॉरिटीज़ के बच्चों को जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरफ से स्कॉलरशिप मिलते हैं, हम सबको उनका फ़ायदा लेना चाहिए। हालांकि जितने भी हमारे नॉर्थ ईस्ट लद्दाख जितने भी रीजन में रहने वाले हैं, माइनॉरिटी होने के साथ साथ हम ट्राइबल पॉपुलेशन भी है, एसटी का लाभ भी मिलता है, तो
कोई बच्चा एसटी का स्कॉलरशिप लेते हैं, कोई माइनॉरिटीज़ का लेते हैं। मेरे ख्याल में ज़्यादातर लोग एसटी के स्कॉलरशिप को प्रेफर करते हैं क्योंकि उसमें अमाउंट थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है। तो ये भी जो है मिसअंडरस्टैंड कई लोगों को होता है, तो हमें एसटी का तो लाभ मिलता है लेकिन माइनॉरिटी का नहीं मिलता है। लेकिन ये भी हमें समझना होगा, दोनों चीज़ें एक साथ नहीं मिलता है। या तो आप एसटी का स्कॉलरशिप ले सकते हैं या तो आप माइनॉरिटी का स्कॉलरशिप ले सकते हैं। तो ये चीज़ें हम क्लियर होके आगे बढ़ेंगे तो कोई भी हमारे मन में शंकाएं नहीं होंगे। अब पढ़ाई करने के बाद ऐसा भी नहीं होता है कि 100% जितने भी बच्चे पढ़ते हैं सबके सब को क्या गवर्नमेंट जॉब मिलना मुमकिन है? बिल्कुल नहीं है। मुश्किल से 1 या 2% हमारे पॉपुलेशन में लोगों को मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा 10% को भी नहीं मिलता है। बहुत मुश्किल है क्योंकि उतना पोस्ट ही नहीं होता है। चाहे आप सारे 100% भी लाएं, मिलना तो उतना ही है जितना हमारे पोस्ट क्रिएट होंगे। तो लेकिन सरकार ने उसके लिए भी रास्ता निकाला है कि जितने भी माइनॉरिटीज़ के लोग हैं स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग दिया जाए। जितने भी बच्चे पढ़े हैं अपने लेवल पे, जो नहीं पढ़े हैं कम पढ़े हैं उनको उस स्टैंडर्ड के उस हिसाब से उनको ट्रेनिंग देते हैं। जितना आगे पढ़े हो उस हिसाब से आपके नीड के हिसाब से ट्रेनिंग दिए जाते हैं, स्किल्ड आपको स्किल्ड पर्सन बनाए जाते हैं। आप स्किल भी हो गए फिर उसके बाद क्या हो जाएगा? नहीं होगा। गरीबों को स्किल होने के बाद कुछ भी हमारे जो है यूनिट सेटअप करने के लिए पैसों की ज़रूरत होते हैं। सबके पास पैसा नहीं होता है कि हम मनचाहा यूनिट सेटअप कर सके या कुछ भी हम काम शुरू कर लेंगे, ये भी संभव नहीं है। उसके लिए भी सरकार ने रास्ता निकाला है। NMDFC नेशनल माइनॉरिटी डेवलपमेंट एंड कॉरपोरेशन फाइनेंस कॉरपोरेशन, जो हर स्टेट में, भारत के प्रत्येक स्टेट में ये कॉरपोरेशन बना हुआ है जो माइनॉरिटीज़ को फाइनेंस करते हैं, बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट में फाइनेंस करते हैं। जैसे हमारे जो है माइनॉरिटीज लोगों को अगर 6% में लोन देते हैं तो उसमें फीमेल लोगों को, फीमेल कैंडिडेट्स को 4% में देते हैं और 2% कम करके, क्योंकि बेटियों को भी साथ साथ कांधे से कांधा मिलाते हुए आगे बढ़ सके, लड़कियां भी आगे बढ़ सके, हम जॉब सीकर ना बनकर हम जॉब गीवर बन सके, हम उस 1% जॉब के पीछे सारे लोग इकट्ठे ना होकर क्यों ना हम खुद अपना यूनिट सेटअप करके 10, 15, 20, 50, 100 लोगों को जॉब देने वाला बनेगा तो उससे बढ़कर और क्या हो सकता है। हमें ऐसा विजन लेके, ऐसा सोच लेके, पॉजिटिव विचार के साथ काम करना है, पढ़ाई करना है, स्टडी लेना है, अपने आप को अपग्रेड करना है, स्किलफुल बनाना है कि मैं क्या कर सकता हूँ या क्या कर सकती हूँ, मुझे किस चीज़ में इंटरेस्ट है, मैं क्या करूँगी तो मैं उसमें सफल हो पाऊँगी, मुझे थोड़ा सा पॉलिश करने से मैं इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। हमें उस तरीके से आगे बढ़ना चाहिए। अभी जो है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, उसमें भी इसी रास्ते को अपनाते हुए मॉडिफाई करके अभी ये आगे बढ़ रहा है ताकि हमारे भारत के हर कोई स्किलफुल बने, जॉब के क्राइसिस ना हो, हर कोई अपने ज़िंदगी में आगे बढ़ सके। तो हमें पहले से ही, अब आप लोगों को मैं ये कहूँ, बेशक हमारे हक, हमारे लिए जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल मिला है उसको हक से मांगना भी हमें आना चाहिए। कहीं पर आपके साथ ज्यादती होती है तो आवाज़ बुलंद करके उठाना भी आना चाहिए। डरना कहीं पर नहीं है, क्यों डरेंगे? जब तक अपने अंदर कोई खोट नहीं है, गलत नहीं है, तो हमें कभी डरना नहीं है, शर्माना भी नहीं है। हमारा
हम जितने भी नॉर्थ ईस्ट या पहाड़ी इलाके में जो भी रहते हैं, एक तो ये हमारा कल्चर है कि हम थोड़ा सा झिझकते हैं, हम शर्माते हैं, हम हिचकिचाते हैं, करूं ना करूं, हम कुछ भी काम करने से पहले 100 दफ़ा सोचते हैं, जो बहुत अच्छी चीज़ है जो हमें अपने पूर्वजों से विरासत में मिले हैं। लेकिन इसका मतलब ये कदाचित नहीं है कि हम इतना भी अच्छा ना बने कि अपने ही लिए बुरा बन जाए। अच्छा साबित करने के लिए हम कभी कभार इतना हम अच्छा अपने आप को साबित करने के लिए कि चलो कोई बात नहीं, कोई मेरे ऊपर जुल्म भी कर रहे हैं तो कोई बात नहीं करके हम रहते हैं। नहीं, जहां आवाज़ उठाना है वहां शेरनी की तरह गर्जो। तो आप लोगों को मैं यही कहना चाहूंगी कि जब भी आप लोगों को लगता है कि मेरे साथ गलत हो रहा है, आपकी ये बहन, आपकी ये माँ हमेशा आप लोगों के साथ है। आप सिर्फ मुझे एक कॉल कीजिए, मेरे से जो भी बन पाएगा मैं 100% आप लोगों के साथ देने की पूरी कोशिश करूँगी। और मुझे लगता है कोई भी काम ऐसा नहीं है दुनिया में या जिंदगी में, कोई भी मुश्किलात ऐसा नहीं है जिसका हल नहीं है। लेकिन हमारे अंदर हौसले की कमी के कारण हम सोचते कि छोड़ो यार, कौन करे, वो क्या सोचेगा, पड़ोसी क्या सोचेगा, वो क्या सोचेगा, मेरे कमी के बारे में उनको पता चलेगा, चलने दो। हर काम का 2 पहलू होता है, एक सही और एक गलत। कुछ चीज़ें होते हैं जिससे बिल्कुल हमें घबराना चाहिए, जिससे दूर रहना चाहिए। चोरी करो घबराओ, झूठ बोलो घबराओ, गलत काम करो घबराओ, वो कुछ चीज़ें हैं। लिस्ट बनाओ वाकई में जो रिलीजियसली और दीन और दुनिया दोनों के नज़र से जो गलत है। वो हमारे रिलीजियस गुरु भी हमें सिखाते हैं ये चीज़ें हमें नहीं करना चाहिए। वो हमारे लॉ भी कहते हैं, हमारे कानून भी कहते हैं ये चीज़ें नहीं करना है। बस इसके अलावा किसी भी चीज़ को करने से, बोलने से, आगे बढ़ने से नहीं शर्माना है, नहीं घबराना है। मैं हमेशा इससे पहले मुझे 5th LHDC में नॉमिनेटेड काउंसलर के रूप में काम करने को 5 साल मुझे मिला, तो लद्दाख के अलग अलग हिस्सों में, दूर दराज के इलाकों में अपने बहनों के साथ कई दफ़ा, क्योंकि मुझे वुमेन नॉमिनेटेड काउंसलर का जो है काम करने का मौका मिला, तो मैं हमेशा बहनों को यही बोलती थी कि हमें अपने परवरिश में थोड़ा सा चेंज लाने की ज़रूरत है। हम बचपन से ये नहीं करना, वो नहीं करना, ठेला नोक, चुप करो, वो करो, ये मत उठाओ, डोंट पो योंगना, आप बिस्किट मजा है, चुप चाते जुक चोसते दुख है, तेने दिख पा रही आ डोंट पे चिकची ना सोते बिस्किट चिकने ना या चितों सी ठुकु दोन ना का तो ना लेते हमारे खा क्या नो ना ठेलवा छा चुकते त्यो नेंते जा रुक पिन आवो चो रुक पिन कुचो तंग दुख पिन आका डुल दुख पिन ते संग मा इन गतांग चो जंग यरब स्लाब जाते नो तुसी काते वो टकपोन क्या। लेकिन दक्षा तुस पो खोराना गुर्जा योंस पा गतांग ते चो जंग बेका गोबनों छाचे से जिक्स पा वो दक्षा योते नो ते हिसा बेका डुल ना का तो गतांग का गोबनों छाचे से जिक्स पा योते नो ते फिया ता सपिक्षी अचे नो मोन लेंगे ते ना उजरत पिन सपिक्षी शाल्श क्यों ना गुर्जा क्यों से ठुकु छून ना फाला ई संग का सोखपो नो यूचो ना दिखपा यो आनो कानून नांग पुलिस जूम से अंखेरा नो खो सही नो ई संका गला दिनो बाकी ठेल गो सामानो डोन पोश के उतना सोलजा कालते ठुगलाम चुक नांग दिखते नो पा दोन ले यू नेन ले जेते सर्फ चुचो दक्षांगता ग्यारे यंग का इजु गुनी ना ते चोख चोते ठुगी ना हम पा गया शुगा मिरुए ते तो गाता तेने ते हो गाता मजर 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 बोर जेरन बोरते थोड़ी ठुगु छे जिक छा नांग खामन जेर क्यों रमेत
खोमी दुल्ला खा पे क्यों दा मैं जानो दिरिंग सुपा मजर रंग जर इंदान चुकता ना एक दम खा जादू की छड़ी योद मैं त्यागता खो दिख पर यकन जर क्यों दिन तो इस तरीके से हमें अभी अपने जो है जो भी हो ये सारे चीजें सोच समझ कर हमें आगे बढ़ने सही और गलत को पहचानना जरूरी है। गलत से आप परहेज जरूर करो लेकिन सही करने के लिए हमें कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है और कोई शर्माने की भी ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़िए, अपना मुकाम हासिल कीजिए। आपको जहाँ भी आपको हम और जितने भी हमारे सीनियर है सारे लोग आप लोगों के लिए आपके मदद के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। लेकिन अगर हम मन में शंका लेकर बैठे रहेंगे फलन जी किसी ने ये कहा था शायद वो ऐसा होगा, हम होगा पे ज्यादा चलते हैं, है कि नहीं। रिसर्च करके आगे बढ़ना चाहिए, अभी रिसर्च का समय है। अभी उसने कहा शायद वो होगा वाले पे अगर चलेंगे हम कहीं नहीं पहुंचेंगे। अभी हमें रिसर्च करना चाहिए हर बात पे, ऐसा हुआ तो क्यों हुआ, ऐसा नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ। रिसर्च करते हुए आगे बढ़ेंगे। जिंदगी में जरूरी नहीं है कि कोई गवर्नमेंट जॉब मिलेगा तभी आप सक्सेसफुल कहलाएंगे। अच्छा इंसान बनिए, अच्छा इंसान बन के रिसर्च करके अपने सारे जो भी सही रास्ते पर चलते हुए अगर आगे बढ़ेंगे तो वही लाइफ आपका सक्सेसफुल जीवन है। सक्सेस मतलब क्या है? सक्सेस का मतलब हम किस पहलू में आप तोलते हैं, किसको हम सक्सेस कहते हैं? सिर्फ गवर्नमेंट जॉब मिलने को सक्सेस कहते हैं? नहीं, सही और गलत की पहचान नहीं होगा तो चाहे वो डॉक्टर क्यों ना बने, जो उनके पेरेंट्स के सोच होंगे इच्छा होंगे कि मेरा बच्चा डॉक्टर बने, मेरा बच्चा इंजीनियर बने, बड़ा कुछ बने, तो ऐसे भी डॉक्टर्स हम न्यूज में अखबारों में आए दिन पढ़ते हैं, किडनी बेच दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, पैसों के पीछे भागते हुए इंसानियत भूल जाते हैं। क्या हम उस डॉक्टर को सक्सेसफुल लाइफ उनके कहेंगे? बिल्कुल नहीं कहेंगे। तो अच्छा इंसान बन के अगर हमें कुछ भी जॉब नहीं भी मिला ना, सक्सेस आपके पीछे आएंगे, क्योंकि सच्चे और अच्छे लोगों की तलाश भारत ही नहीं अपितु पूरे विश्व के लोगों को होता है। तो इसीलिए कहने को बहुत है, मौका मिलता है तो ऐसा लगता है कि हर पहलू को छू के बच्चों के मन में सब कुछ डाल दूं, लेकिन समय इजाज़त नहीं देते हैं। तो इसीलिए बच्चे हिम्मत के साथ हौसले के साथ आगे बढ़िए। कोई भी प्रॉब्लम हो जब तक इस पोस्ट पे हूँ हमेशा आप लोगों के साथ दूंगी, आगे भी। बीइंग ए सिटीज़न ऑफ इंडिया हम सब मिलके जो भी काम करेंगे हम सफल होंगे, तो घबराने की कहीं भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ना है। नेगेटिविटी के साथ शुरू करेंगे कोई भी काम चाहे कुछ भी हो, ये इसलिए करना है, उसको मैं सबक सिखाऊंगा इसलिए मैंने करना है, ऐसे नेगेटिव विचार लेके करेंगे वो नहीं, फिर वो सफल कभी नहीं होता, कोई ना कोई रुकावट उसके रास्ते में ज़रूर आते हैं। पॉजिटिव सोच के साथ, अच्छा सोच के साथ ही हॉलीनेस दलाई लामा जी हमें हर साल हर दिन उनका आप लोग देखते होंगे, उनको फॉलो नहीं करने वाला दुनिया में कोई भी नहीं होंगे, चाहे वो बुद्धिस्ट हो या ना हो। तो उन चीज़ों को अपने डेली लाइफ में उतार कर फिर आगे, कोई भी धर्म ऐसा नहीं, कोई भी धर्म हमें बुरा करने के संदेश कोई भी धर्म नहीं सिखाते हैं, हर धर्म अच्छा करने के ही संदेश देते हैं। लेकिन हम मानव है जो हम जान के भी अनजान बनते हुए सही को गलत, गलत को सही पेश करके लोगों को उलझाने वाले भी कम नहीं है इस दुनिया में। उस उलझन में पड़ेंगे तो हमारा जीवन भी उलझ जाएगा। उस उलझन में ना पड़कर पॉजिटिव थॉट के साथ, पॉजिटिव विचार के साथ आगे बढ़ेंगे तो माइनॉरिटी पॉपुलेशन के लिए स्पेसिफिकली प्रधानमंत्री
15 सूत्रीय कार्यक्रम पीएम 15 पॉइंट्स प्रोग्राम एक स्कीम बना है 15 नंबर के। इसके अलावा पूरे राष्ट्र के जो है हमारे लोगों के लिए ऑल द सिटीजन ऑफ इंडिया के लिए 210 स्कीम्स सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स है, लेकिन हम सब उनका फायदा नहीं। हम लोगों को मैंने भी पहले जब सुना, अरे 200 इतना स्कीम, हमने तो एक का भी फायदा नहीं लिया। तो लेकिन हमें खुद को अपडेट रखना हमारा काम है, और माइनॉरिटीज को वो 15-15 पॉइंट्स प्रोग्राम मिला के आम लोगों को अगर 210 जो योजनाएं है, तो हम माइनॉरिटीज के लिए 225 योजनाएं हैं। तो ये कम है क्या? लेकिन हम किसी स्कीम के बारे में हम स्टडी नहीं करते हैं, हमें पता ही नहीं। स्कीम आते हैं, फिर गवर्नमेंट को ऐसा लगता है कि इसका कोई लाभ ही नहीं उठाते, तो शायद किसी को इसका फायदा नहीं होगा, इसमें मॉडिफाई करना चाहिए, इसमें चेंजेस लाना चाहिए। स्कीम आते हैं और चले भी जाते हैं, हमें पता भी नहीं चलता है। इसलिए अपडेट रहना सीखिएगा। आजकल हर बच्चे के हाथ में, चाहे वो पढ़े लिखे हो या ना हो, हर घर में 4-5-10 मोबाइल्स होते हैं। गूगल पे टाइप, आप लोग दिन में बहुत सारे घंटे आप अपने फ़ोन के साथ बिताते हैं, तो थोड़ा सा समय अच्छे चीज़ों को सर्च करने में भी लगाने की आदत डालना चाहिए। गूगल पे अगर सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम करके अगर टाइप करेंगे, सारे स्कीम्स आपके सामने नज़र आएंगे। कैसे सबमिट करना है तब तक आते हैं, माइनॉरिटीज़ के लिए क्या क्या बेनिफिट है वो सारे आते हैं, तो उन चीज़ों का हमें लाभ लेना चाहिए, ताकि हमें गवर्नमेंट ने हमारे लिए जो कुछ बनाया है उनका हमें भरपूर फ़ायदा मिल सके, और आप भी फायदा ले सकते हैं। हमारे आसपास रहने, अपने मोहल्ले में रहने वाले जो हमारे बहनें, हमारे लोग जो इन चीज़ों को देख नहीं सकते हैं, समझते नहीं है, तो उनको भी आप बताकर उनका फ़ायदा दिला सकते हैं। एक समाज सेवक आप बन सकते हैं इसके माध्यम से। ज़रूरी नहीं है कि समाज सेवक बनने के लिए कोई हमारे पास बहुत ह्यूज अमाउंट होना चाहिए। ऐसे गवर्नमेंट के स्कीम्स को ही फॉलो करते हुए हम समाज सेवक बन सकते हैं। बहुत कुछ हमारे लिए बना हुआ है। तो आप लोगों का आज का ये इवेंट बहुत अच्छा लगा। आप लोग ऐसे ही आगे बढ़ते रहिए, जब भी आप लोगों को ज़रूरत हो ज़रूर टच में रहिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा, और जो कुछ भी कर सके हम ज़रूर करेंगे। जय भारत, जय लद्दाख, नमस्कार। थैंक यू सो मच मैम ले। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू टू डू द ऑनर ऑफ एलिसिटेटिंग extraordinary souls who have dedicated their lives to the service of others, especially to students residing in Delhi. Tene ngi mimang lan gas la tene juges khachan surara tene nga ja mane katin mijet chese tene individuals khachi gyo tene ika stage ga jus te tene nga je khon la tene as an appreciation tene nga je felicitate churches in le tene changme sang singon la tene nga tang acho dawa tene khon buddha vihar la manager jukse nok tene nam jik nga ja buddha vihar goshes gosdum chad na tene acho le nga ja tusgyun tene nga ja program zaten nga ja changma tene chakdap gangshan jik acho dawe fele kasa mimang langas, please join me in a round of applause, please. Tene is thing ne ngata ache ang mole tene ache ang mole ang tene nga ja nam jik tene rocks goshe zod nang nga ja tusgun salte inle tene even ang especially nge mention train nam jik nga ja tene blood goshe yod nang tene ache le program nga ya shkyo ten te pangi ja changme khon la chagdap gang shan jik sala zatle
थुकजे छे तेने इस थिंग ने आने अंगमो ले तेने आने अंगमो ले इंडिविजुअल तेने इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल जुग जुग से एनो तेने नम जिक ना जा लोसार ला तेने स्पेशली ची जिक गोजदोम छाद नांग लादाख से तेने गा ता स्थान चोक से गुन गोजदोम छाद जिक नांग शक्यो तेन त्यो मान पा तेने इना जुगांग तेने गा जा तेने जुग आ रोक्स गो साद ना तेने खोन हमेशा गा जा यंपो तेने जुग से इन ले तेफे गा जा छंग मे खोन ला छक दब गंग शन जिक ले थुकजे छे तेने इस थिंग ने अनेवांग डोलमा ले ले अनेवांग डोलमा लेका ने योदना इकाश क्यों दाजा तेने अने ले गा नाम जिक फाइनेंशियल असिस्टेंस गोशे जोदना तेने तुजग्युन तेने गा जा रोग्राम जाते इन ले तेने अने ले इका जुग से योद्धिक बिरु गा जे थिंग ने फूलें तेने थैंक यू सो मच मैम ले थैंक यू सो मच तेने इन्ना शुंगांगे प्रेसिडेंट जिगमेत सिस्कित ला इका शक्योते तेने गाता दरे फुटबॉल टूर्नामेंटे तेने गाता विनर इका शक्योत माथुप्स लेखोन तेने दक्षा यंग गोमाने तेने फेलिसिटेट चोचेस ला ये जुवा पुलेन स्कालजांगलिंग एफसी लांग्यास शक्दाबगंशन जिगले स्कालजांगलिंग एफसी टीम मेंबर्स ये जाचांगमा तेने स्टेज गा शक्यो दाजातले तेने 11 मेंबर्स एफया तेने प्लेयर्स एफया स्पेशली तेने 11 टाइम्स तेने छगदाब गंगशन जिकले Ladies and gentlemen, as we move forward, please gear up for an energetic performance as I call upon the stage with a huge round of applause, Chocho. Oh,
Thank you, Chuchu, for the wonderful performance. Tenez ting nang ye tashis nam gyal tangru ajua phulen tenang ye jai gas kyot te sankal lang ge se thuyang zaches la tenang ye je lu zigra phula za tuk je che nisem bude malla mera yerang sim gave nyemoj ju tadu sanskar ma Good la masala. He be senang la. Skuches la. Skuches la. Gungunam kez gilgi Zawa le Nye rang sem gave Nye mohma ziksa Kong jan tang mi da So so ji yo Sa jam ling di Ka la mo chok si yo Kong jan tang mi da so so ji yo Sa jam ling di ka la mo chok si yo Gung nam kes gil gi za wa le Ya nyam bayang bosa la zate le Tom is kill na dulin this magic jal Tom gi chan bo go ve dot pa jik ske Na chung us tom gi to na this magic jal Kum gi jal do jan ta mi da ve du Zao kula tis bin moshes kula tis bin kum na chung de me chan bo rang ji Zao Tis bin Moses, kula tis bin kunga chung de me chan bo rang ji Thom is kil na dulin, this magic jal oh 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 Gus kar lam na,
कर पो सर दू अर्जुन कौन जुस कर लम जावा कर पो सर दू सिम सोमा में पो में जल दो यंग यंग जाल दू सिम सोमा में पो में जल दो यंग यंग जाल दू खुम लांगी लम नंग लांग राजी ते यो डू नाराजी ते यो डू सब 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 खबरी किसाना क्यों तू नई शिमला में चेन बार दू ये रंग क्यों चे रे व्यंग तनिगा रंग सुन सुन दीख सो हुई सिम्बार का खन माले तरंगे रंग क्यों चे जादा हुई सिम्बार का खन माले हो तरंगे रंग क्यों चे जादा दिरिंग सुपांगे रंग युद्ध बोकने योती दिरिंग सुपांगे रंग युद्ध बोकने योती मिगी मितों से का करू इसे योती मिगी मितों से का करू इसे योती नुमोचो चोले गेरी सलाची नुमोचो चोले गेरी सलाची एहे एहे ओहो नचूं जस्माले गेरी सलाची नुमोचो चोले नचूं जस्माले गेरी सलाची नुमोचो चोले सब सब नाचूं जिसमा कुनी जिस ज्ञान मा गो बोल दो मोट चितर ग्या समा नाचूं जिसमा कुनी जिस ज्ञान मा गो बोल दे मोट चितर ग्या समा धीर गई सिंबोस कु खान मा गाई मीठे जिस गन माँ धीर गई सिंबोस कु खान माँ गाई मीठे जिस गन माँ यार कलफ में तो जे जिस माँ स्किन सल दे में सिर चिन माँ यार कलफ में तो जे जिस माँ स्किन सल दे में सिर चिन माँ ओह स्किन सल दे में सिर चिन माँ आह स्किन सल दे में सिर चिन माँ ओह स्किन सल दे में सिर चिन माँ तुझे छे तुझे छे तुझे छे कजुशी सोलंग्यास तेने इस दिन ने आ चंग नंगल खोरा है ठोपा नूबों ने कजुक से दुख देखो आजुआ पुलिन देखो यंग लुजुक सांचेस लापता जुदुक तेने ये नुबो अजुआ पुलेन कोई कौन ये लुबो सांचेस लापुल ना मिमा लंग जसला चकदाब गंगशान जी ना बुकों का सुजो जले थुक जे छे दियाले तेने इलु के तनंग तेने अति रिंचन फमे का इन्याले काव के तनंग तेने का रला मंचु की रिस्तुनोकले तेने का पुंचोक सेनाल तांस्तुनोकले ये गुजुक जन याली होले Bajik shkaste, papu shkaste, yontan nurbo Choste yanta narbu bula thangi. Vajish kaste papush kaste yanta narbu bula
चुस्ते यंता मुर्बु बुलाताए उप्यल आबा कितना दुख है नक्स्तन बर्दो कितना दुख है उप्यल आबा कितना दुख है नक्स्तन बर्दो कितना दुख है माकाबुदीन छुरगा Zagyu tungyu gonyu mitpa Yantan nurbi hanchas kundu Obgyal amange rangcho gosme Nakstan bardo kitla khul gosme Nakstan bardo kitla khul gosme Obgyal amarang chogos me Buta mi chen pangmalante Yula javsto gangshan juche Yarab shote yontan jangste Javsto gane juche Dojik shkaste, papu shkaste Hintan murbu bulatane Tsangi netpa lalto choste Hintan murbu ऐसे हिंदी लगे होते आले नॉर्थ
थुक जे छे थुक जे छे।